हाय सांग मैंने नमस्कार। चलतु आज आम बनवा गाजर हलवा। एबे तो शीत दिन हो गलानी। शीत दिन सीजनिकाल गाजर आसी जाइए, रेड कलर मीठा वाला गाजर। ए गाजर हलवाटा भल टेस्टी लगी थाए, भल बनी थाए। आने ऋतु जो गाजरटा मिलता है से हलवा एत टेस्टी लगी न थाए। से देखु ये मु 300 ग्राम गाजर को भल भाव धोई चोपा छड़े नहीं जाइए। या आम ग्रेटर साइज ग्रेट करनबा। ये गाजरटी यही ऋतु ही मिलता है, शीत दिन ही मिलता है। शीत दिन गाजर देखला माने माइंड को आसपा आम गाजर हलवा बनवा। तो चलते ये हलवा बनवा। देखो ये मुझे सब गाजर गुड़ा को ग्रेट कर नहीं। गाजर को ग्रेट कर सारा पर देखो ये 10 ରୁ 15 टी काजू को नहीं भल भाव चॉप कर नौची। आपन चाहिए आपण पसंद हिसाब से ड्राई फ्रुट्स गुड़ा को ऐड करेंगे। किसमिश आलमंड मो पाखर किसी नाला, केवल काजू था से काजू को ही नहीं जाइए। आपड़ चाहिए यहाँ दोरा कोटा कर पकई पारे। आउ ड्राई फ्रुट्स गुड़ाक जदि हलुआरे क्रंची रहा हलुआटा टेस्ट लगी पार्टी बाजिले क्रंची क्रंची लगुव। से देखो ये मुझे चॉप कर नहीं जाइए। एवं गैस ऑन कर कड़े बसई ना और कड़े गरम होगापर से गोटे बड़ चामच घी को आड करना। घी भल भाव गरम होगापर ए ग्रेट कर रखी गाजर को आड करना और यहाँ भल भाव भाजी नवा। गाजर को लो मीडियम फ्लेम 5 ରୁ 7 मिनट कंटिन्यूअसली एमती भाजवा, जहाँफल कि गाजर कंचा स्मेल चलଯିव और गाजर भल भाव सॉफ्ट हो। देखो ये गाजर 50% सीझी जाइए। एठी भी आम चीनी को आड करनबा। मुझे 300 ग्राम गाजर पर 150 ग्राम चीनी को यूज करुच्ची। एबे आम चीनी को आड करनबा और यहाँ भल भाव गोले नबा, जहाँफल कि चीनी गाजर सहित भल भाव मिसीज। आपड़ चाहिए आपण पसंद हिसाब से चीनी परिमाण कम बेसी करेंगे। आपन को जो हिसाब से मीठा पसंद से हिसाब से चीनी को ये आड करेंगे। किंतु 300 ग्राम गाजर पर ये 150 ग्राम चीनी परफेक्ट मेजरमेंट रहिबो। आपन जदि अधिक मीठा पसंद ताहले अधिक चीनी आड करंतु। एबे चीनी को गाजर सहित भल भाव मिसी नवा। देखो चीनी भल भाव मिसी गला गाजर केमती गोटे मॉइस्चर आसी जाइए। एमती सिरा जमी जग जग करते सेमती ये चिपचिपा लगुच। एथिरे आम क्षीर को आड करनबा। 300 ग्राम गाजर पर ये गोटे ग्लास क्षीर को आड करुच्ची। गोटे ग्लास माने 300 मिलीग्राम हम। आपड़ चाहिए अधिक क्षीर को आड करेंगे, किंतु लास्ट जेहेतु मिल्क पाउडर आड करी से गोटे ग्लास क्षीर ही आड करुच्ची। क्षीर को आड कर सारापर यहाँ सीझापी लो फ्लेम रे कभर करी 10 ରୁ 15 मिनट छाड़ नवा, जहाँफल कि गाजर भल भाव सॉफ्ट हो। लो मीडियम फ्लेम रे 10 ରୁ 15 मिनट पर्यंत कभर करी गाजर को कुक करने क्षीर गुड़ाक भल भाव शो कर नहीं गाजर भल भाव सॉफ्ट हो जाइए। एबे आम 4 ରୁ 5 टी अलैची गुंड कर पकई नवा और आगर जो मुझे काटी रखी गाजर को ये आड करनबा और यहाँ भल भाव गोले नवा। एबे आम आउ गोटे चामच घी को आड करनबा। पूर्व में घी को आड करते किंतु एबे घी को आड करने द्वारा गाजर हलवा गोटे भल साइनिंग आसो। से घी को आड करुच्ची। आपड़ चाहिए स्किप करेंगे, किंतु घी आड करने द्वारा टेस्ट भल आसी गोटे फ्लेवर आसी और गाजर हलवा भल साइनिंग आसते। एबे आम गोटे बड़ चामच मिल्क पाउडर को आड करनबा। मिल्क पाउडर आड करने द्वारा गाजर हलवा जो टिके मॉइस्चर थाए सोक कर नहीं थाए, जहाँफल कि हलवा टिके खिला खिला बन थाए और टेस्टी लगी थाए। आउ हलवार ओरिजिनल टेस्ट आसी थाए। देखंतु एबे आम रेडी हो गला गाजर हलवा। केते टेम्पटिंग देखा जाउची। या देखिबा को जते सुंदर, खाइबा को मते सेति टेस्टी लगी थाए। चलंतु यहाँ को एबे आम गोटे प्लेट को काढ़ी नबा और गरमा गरम सर्व करबा। ए गाजर तो यही ऋतु ही मिलता है, अन्य ऋतुर गाजर एते टेस्टी लगी न थाए। और एबे गाजर बहुत मात्रा रे मार्केट रे अवेलेबल थाए। आपण माने कोथर निश्चय बनांतु एवं खांतु। आउ केमती लागला मते कमेंट माध्यम जणांतु। आउ जदि रेसिपीटा भल लगी थे मो चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर कर दियंतु। जय जगन्नाथ।